बिल्ली में अल्लाह ताला ने बहुत ही जबरदस्त खूबियां रखी है, जिनकी वजह से इंसान बिल्लियों से बहुत सारे फायदे हासिल कर सकते हैं। साइंस आज बताती है कि बिल्ली के फेफड़ों में अल्लाह ने डिप्रेशन का इलाज रखा है। इनके बालों में खास किस्म के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो इंसानी डिप्रेशन को कम करने में मदद करता है। फ्रांस की खोज के मुताबिक ये मालूम हुआ है कि बिल्ली की आवाज इंसान के जिस्म की सुस्ती और थकावट